अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज मैं आप लोगों को ये पंखे और जो कैपेसिटर है इसकी सेटिंग करना बताऊंगा। और इसके बाद ये पर लगाने हैं, पर लगा के फिर इसको फिट करना है, ऊपर फिट करके फिर आप लोगों को चालू करके दिखाऊंगा मैं इस वीडियो में। सबसे पहले इसको चेक कर लेते हैं। मैंने इसकी तारें लगाई हुई है। इसकी जो ये ब्लैक कलर वाली ये जो तार है ये मेन है, और ये कैपेसिटर है 3.5 का कैपेसिटर है ये। इसके बाद ये रनिंग की तार है, ये स्टार्टिंग की है, तो हम इस रनिंग की तार पे लगा देंगे, कैपेसिटर पे तार लगा के फिर इसको चेक करेंगे कि इसका चक्कर सीधा है कि नहीं है। ये मैंने तार लगा दी है, फिर पर लगाएंगे। ये मैंने तारें लगा रहा हूँ बोर्ड में, ये देखो चक्कर हमारा सीधा है। अब हम जो है ना इसके पर लगाएंगे, पर लगा के फिर ऊपर फिट करेंगे। फिट करके आप लोगों को दिखाएंगे। दोस्तों हम इसके पर लगा रहे हैं इसके काबले। इसके जो ये नट हैं बड़े टाइट रखने हैं, ज़रा ढीले नहीं रखने इसके। ये हमने इसको ये लगा दिया, इसके बाद ये टाइट करेंगे इसको। दोस्तों आज मैं दुकान पे काम नहीं कर रहा, मैं किसी के घर पे आया हूँ, तो ये पंखा लगाना थी, तो ये पंखे की सेटिंग करके वो फिट करके आप लोगों को दिखाऊंगा मैं। चालू करके दिखाएंगे आपको। दोस्तों सबसे पहले ये रबड़ रखना है इसका, ये रबड़ है इसका, ये लाभी रखना है। अगर ये नहीं रखेंगे तो फिर आप जिस टाइम पंखा चलाएंगे उस टाइम फिर झटका मारेगा। ये रबड़ रखने का यही फायदा होता है, ये पंखा ये झटका वगैरह नहीं मारेगा। उसके बाद ये काबला इस पर लगा रहे हैं। तो हमने टांग दिया। उसके बाद ये जो हम बोर्ड लगाया है इसको टाइट कर रहे हैं। इसमें कोई चीज़ की गलती इसमें नहीं रखनी, क्योंकि ये पंखा जब ऊपर टंग जाता है इसके काबले वगैरह भी ढीले नहीं रखने, इसके रबड़ भी बिजली वाले काम में एक गलती की भी गुंजाइश नहीं है। इसमें कोई गलती नहीं करनी है, इसमें हर चीज़ को बार बार चेक करना है ताकि कोई नुकसान ना हो। काबला मैंने टाइट कर दिया इसका। पहले ये जो इसकी मेन तार आ रही है ऊपर जो बोर्ड से आ रही है, पहले हम इसको ज़रा सील लेंगे इस तरह। सीलने का तरीका यही है। इसके बाद हम ये तार इसके साथ लगा देंगे। सारे हमने लगा लिए, टेप भी लगा दिए, हमने तार ऊपर कर दिए। अब इसके बाद हम इसको चला के दिखाएंगे आपको कि पंखा चल रहा है कि नहीं चल रहा। तो अब हम पंखे को चला रहे हैं। ये इसका डिमर है, डिमर से बंद किया हुआ है। अब मैं इसके डिमर को चलाऊंगा तो पंखा चल जाएगा।
तो जी दोस्तों आपके सामने हमने फिट करके आपको तरीक़ाकार बता दिया कि किस तरीके को पंखा टांगना है। दोस्तों वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। खुदा हाफ़िज़।